वालेकुम फ्रेंड्स, ये सर्दी ज़ुकाम का काढ़ा है। ये अभी जो बीमारी चल रही कोविड के लिए, उसके लिए भी हमारे लिए ये काढ़ा बहुत मुफीद है। ये काढ़ा रोज़ाना पीना चाहिए, दिन में 2 बार। ये काढ़े बनाने के लिए मैंने ये एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है, 8-10 काली मिरी है, ये छोटी अक्खी हल्दी आती है ना, वो है अम्बे हल्दी। अगर आपके पास वो नहीं है तो 1/4 टीस्पून आप हल्दी पाउडर डाल दीजिएगा। ये 1/4 टीस्पून ही है, पाव चम्मच जितनी चाय पत्ती है, और ये 1/2 टीस्पून कलौंजी है, और ये 4-5 लौंग लिए मैंने, और ये गुड़ का टुकड़ा, और 1 गिलास पानी। अब मैं आपको बताऊंगी ये किस तरीके से आपको ये काढ़ा बनाना। ये मैंने एक टोप ले लिया है। ये जो मैंने 1 गिलास पानी आपको बताया था वो मैंने ले लिया। ये 1 गिलास पानी मैं भी इसमें डाल दूँगी, और मैं जो चीज़ आपको बताई हूँ ये सब मैंने काली मिरी को दरदरा कूट लिया है, और बाकी जो भी है मैं सब आपको इसमें एक साथ डाल दूँगी, और साथ ही में ये गुड़ भी डाल दूँगी। और ये अभी 1 गिलास है, इसको हम इतना पकाएंगे कि ये आधा गिलास हो जाए। ये पकने के बाद फिर मैं आपको बताती हूँ। ये मैंने 1 गिलास पानी लिया था, मैंने इतना पकाया कि ये आधा गिलास हो गया है, और ये हमारे इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाता है, इसलिए ये काफ़ी सेहतमंद है। ये सर्दी खांसी और गला जाम हो जाता है उसके लिए काफ़ी मुफीद है, और जो अभी ये कोविड भी चल रहा है इसके लिए ये काढ़ा रोज़ाना दिन में 2 बार पीना है। ये रेडी हो चुका है, मैं अभी आपको डिश आउट करके बताती हूँ। मैं इसको छान लूँगी काढ़े को। ये मेरा काढ़ा रेडी हो गया है। ये बहुत ही मुफीद काढ़ा है। सर्दी खांसी गला हमारा जाम हो जाता है, इसको गरम गरम पीने से हमारा गला खुल जाएगा, और ये कोविड के लिए बहुत अच्छा है। अम्ब्रिकॉन और कोविड के लिए बहुत अच्छा काढ़ा है, आप ये ट्राई कीजिए। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी तो रशीद रूही किचन ब्लॉग को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरी आने वाली हर रेसिपी की अपडेट आपको मिलती रहे। अल्लाह हाफ़िज़, जज़ाकल्लाह। ये देखिए मेरा काढ़ा रेडी हो गया है। ये बहुत सर्दी ज़ुकाम इम्यूनिटी पावर के लिए बहुत अच्छा है। अब जो बीमारी चल रही है कोविड के लिए, ओमिक्रॉन के लिए, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है, और ख़ास करके खांसी और ज़ुकाम के लिए तो ये इतना फ़ायदेमंद है। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। रशीद